नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एकाक्ष ट्यूटोरियल्स पर। मैं हूं गौरव। फ्रेंड्स, यूपीपीएससी अर्थात उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के द्वारा समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी आदि सामान्य विशेष चयन परीक्षा 2021 से संबंधित एक विज्ञप्ति ऑफिशियल वेबसाइट पर जारी की गई है। तो चलिए हम देख लेते हैं क्या है यह विज्ञप्ति। इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि जनरल स्टडीज़ और करंट अफेयर्स की तैयारी के लिए आप एकाक्ष ट्यूटोरियल्स को सब्सक्राइब कर सकते हैं। प्लेलिस्ट के माध्यम से एकाक्ष ट्यूटोरियल्स पर जनरल स्टडीज़, करंट अफेयर्स, इंडियन हिस्ट्री, इंडियन पॉलिटी के वीडियोस उपलब्ध हैं, जिनके माध्यम से आप महत्वपूर्ण प्रश्नों का अभ्यास कर सकते हैं और अपनी वास्तविक तैयारी को परख सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, देखिए यह विज्ञप्ति जारी की गई है। आप देख सकते हैं यहाँ लिखा हुआ है समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी आदि सामान्य विशेष चयन परीक्षा 2021 में सहायक समीक्षा अधिकारी पद हेतु कंप्यूटर पर आयोजित की जाने वाली हिंदी टंकण दक्षता परीक्षा कृतिदेव 10, ठीक है, 010 फ़ॉन्ट पर संपन्न कराई जाएगी। ठीक है, तो किस फ़ॉन्ट पर संपन्न कराई जाएगी यह परीक्षा होगी? हिंदी टंकण दक्षता परीक्षा कृतिदेव 010 फ़ॉन्ट पर। ओके, आगे लिखा है कि उक्त दक्षता परीक्षा के आयोजन की सूचना पृथक से विज्ञप्ति के माध्यम से यथा समय दी जाएगी। ओके फ्रेंड्स, और यह परीक्षा कब आयोजित होगी इस संबंध में यूपीपीएससी के द्वारा पृथक से विज्ञप्ति के माध्यम से सूचना दी जाएगी यथा समय। ओके फ्रेंड्स, तो दोस्तों इस तरह से यह महत्वपूर्ण विज्ञप्ति जारी की गई यूपीपीएससी के द्वारा। तो यह थी महत्वपूर्ण जानकारी, और एकाक्ष ट्यूटोरियल्स को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं सामान्य अध्ययन की तैयारी के लिए, करंट अफेयर्स की तैयारी के लिए। एकाक्ष ट्यूटोरियल्स पर प्लेलिस्ट के माध्यम से जनरल स्टडीज़, करंट अफेयर्स, इंडियन हिस्ट्री, इंडियन पॉलिटी के वीडियोस उपलब्ध हैं, जिनके माध्यम से आप महत्वपूर्ण प्रश्नों का अभ्यास कर सकते हैं और अपनी वास्तविक तैयारी को परख सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हम अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।